Assalamu alaikum all of my friends. It's your brother, your friend Rana Zishan Nazir from फैसलाबाद. Friends, अभी आप देख सकते हैं कि फैसलाबाद में स्पेशली इन माय एरिया मैं इस वक्त अपने डेरा पर मौजूद हूँ और कुर्बानी सीज़न चल रहा है और बहुत ही खूबसूरत अब्र रहमत बरस रहा है. अल्लाह ताला ने सुबह से जो मौसम में हिद्दत और हब्स था उसको ख़त्म किया है और इंतहाई खूबसूरत मौसम. इट्स ऑल अल्लाह's ब्लेसिंग. अल्हम्दुलिल्लाह. ईद उल अज़हा की खुशियाँ दोबारा कर रही हैं इस खूबसूरत और दिल को लुभा देने वाले मौसम में. सो स्टे ब्लेस्ड ऑल ऑफ यू. टेक केयर एंड एंजॉय दिस ईद. अल्लाह हाफिज़.